हाय गाइस, ये होम थिएटर में बहुत ज़्यादा हमिंग आ रही है। आज इस हमिंग को हटाने का तरीका बताएंगे। अगर आपके भी किसी स्पीकर में हमिंग आती है तो आप इस वीडियो को लाइक करें और आगे बढ़े मेरे साथ। गाइस, अब मैं आपको सोल्यूशन बताता हूँ। सबसे पहले इसकी 5 वोल्ट वाली हटाएं और उसको अपने के पुराने चार्जर में लगाएं। मोबाइल के पुराने चार्जर में लगाने के बाद फिर से उसकी आवाज़ को चलाएं और पहले की आवाज़ और अब की आवाज़ में फ़र्क देखें। फ़र्क दिखा हो तो कमेंट भी करें और सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद। ऐसे ही और सॉल्यूशंस को देखने के लिए सब्सक्राइब करें मनीष के एक्सपेरिमेंट यूट्यूब चैनल को। धन्यवाद।